ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਡਿਸਕਸ ਕਰਿਆ ਸੀਗਾ ਬਿਗ ਐਮ ਮੈਥਡ ਬਾਰੇ ਆਰਟੀਫੀਸ਼ੀਅਲ ਵੇਰੀਏਬਲ ਟੈਕਨੀਕ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਬਿਗ ਐਮ ਮੈਥਡ ਕੈਪੀਟਲ ਐਮ ਦੀ ਯੂਜਸ ਹੁੰਦੀ ਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਐਪਲੀਕੇਬਲ ਆ ਉਹਨਾਂ ਇਕੁਏਸ਼ਨਸ ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਕੁਏਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ ਇਕੁਅਲ ਦੀ ਫੋਰਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਇਕੁਏਸ਼ਨਸ ਤੇ ਹੀ ਆਪਾਂ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਬਿਗ ਐਮ ਮੈਥਡ ਕੱਲ੍ਹ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੇ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਟੈਂਡਰਡ ਫੋਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਣਾ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ ਇਕੁਅਲ ਦੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਆ ਇੱਥੇ ਸਰਪਲਸ ਵੇਰੀਏਬਲ ਆਏਗਾ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਦੱਸਦਾ ਕੱਲ੍ਹ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀਗਾ ਵੀ ਇਹ ਐਸ ਵਨ ਐਸ ਟੂ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਕਿਉਂ ਪੈਂਦੀ ਆ ਆਪਾਂ ਐਵੇਂ ਕਿਉਂ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿੱਥੇ ਐਡ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿੱਥੇ ਮਾਈਨਸ ਕਰਦੇ ਆ ਇਹ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਆਈ ਇਹ ਗੱਲਬਾਤ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਇਹ ਗੱਲਬਾਤ ਆਈ ਆਈ ਸੀਗੀ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਜਾਗਰਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹਾਂਜੀ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਸਮੱਸਿਆ ਦਾ ਹੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਗੂਗਲ 'ਤੇ ਜਾਓ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਜਾਓ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਪਰਸਨ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਚੰਗੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਡਿਟੇਲ 'ਚ ਸਮਝਾਉਣ ਇਕੁਐਲਿਟੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਦੇ ਲਈ ਜਿਵੇਂ ਮੰਨ ਲਓ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਲੈਫਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਆ ਇਹ ਲੈਸ ਦੈਨ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਆ ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਲੈਫਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਆ ਲੈਸ ਦੈਨ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਆ ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਸਮ ਕੁਆਂਟਿਟੀ ਲੈਸ ਇਨ ਲੈਫਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਹੈਵ ਸਮ ਮੋਰ ਕੁਆਂਟਿਟੀ ਫਰੋਮ ਲੈਫਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਅਮਾਊਂਟ ਵੱਧਦਾ ਲੈਫਟ ਸਾਈਡ ਨਾਲੋਂ ਲੈਫਟ ਸਾਈਡ ਘੱਟ ਹੈ ਚਲੋ ਉਨੀ ਐਡ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਪਲੱਸ ਐਸ ਵਨ ਜਾਂ ਐਸ ਟੂ ਇਕੁਅਲ ਹੁਣ ਤਾਂ ਬਰਾਬਰ ਆ ਗਿਆ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਰਪਲਸ ਵੇਰੀਏਬਲ ਆ ਕਿ ਲੈਫਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਕੋਲ ਕੁਛ ਅਮਾਊਂਟ ਵੱਧਦਾ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਨਾਲ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਵੱਧਦਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਆਪਾਂ ਪਰ ਇੰਨਾ ਕੁ ਪਤਾ ਵੀ ਵੱਧਦਾ ਲੈਫਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮਾਊਂਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਨਾਲੋਂ ਤਾਂ ਲੈਫਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਜੋ ਉਨੀ ਕੁਆਂਟਿਟੀ ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਦਿਓ ਮਾਈਨਸ ਐਸ ਵਨ ਐਸ ਟੂ ਐਸ ਥ੍ਰੀ ਜਿਵੇਂ ਇੱਥੇ ਕੀਤਾ ਇਹ ਸਰਪਲਸ ਵੇਰੀਏਬਲ ਫਿਰ ਇਕੁਐਲਿਟੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਆ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਗ੍ਰਾਫੀਕਲ ਮੈਥਡ ਸਿੰਪਲੈਕਸ ਮੈਥਡ ਬਿਗ ਐਮ ਮੈਥਡ ਟੂ ਫੇਸ ਮੈਥਡ ਕਾਫੀ ਨੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਸਮਝ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਓਕੇ ਸੋ ਇਹ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਫੰਕਸ਼ਨ ਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ ਇਕੁਅਲ ਦੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਈਨਸ ਐਸ ਵਨ ਇਹ ਸਰਪਲਸ ਵੇਰੀਏਬਲ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਲੈਸ ਦੈਨ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਦੀ ਆ ਪਲੱਸ ਐਸ ਟੂ ਦੂਸਰੀ ਇਨਇਕੁਐਲਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਬਜੈਕਟ ਟੂ ਕੰਸਟ੍ਰੇਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸ ਟੂ ਇਸ ਸਲੈਕ ਵੇਰੀਏਬਲ ਆ ਇਹ ਵੀ ਲੈਸ ਦੈਨ ਦੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਆ ਐਸ ਥ੍ਰੀ ਆ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਇਕੁਐਲਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈ ਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਸੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਜੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਮੈਕਸੀਮਮ ਦੀ ਹੋਵੇ ਜੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਮੈਕਸੀਮਮ ਦੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਜ਼ੈਡ ਮੀਨਿੰਗ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਈਨਸ ਐਮ ਆਰ ਆਈ ਕਰ ਮਾਈਨਸ ਐਮ ਆਰ ਆਈ ਆਈਐਥ ਇਟਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਆਈਐਥ ਇਟਰੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੀ ਆਈਐਥ ਦਾ ਮਤਲਬ ਜਨਰਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਜੇ ਆਈਐਥ ਇਟਰੇਸ਼ਨ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਦੀ ਸੀ ਤਾਂ ਆਈਐਥ ਇਟਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਪਲਸ ਵੇਰੀਏਬਲ ਤੁਸੀਂ ਸਬਟਰੈਕਟ ਕੀਤਾ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਆ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਆ ਜੇ ਪਹਿਲੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਆ ਤਾਂ ਐਮ ਆਰ ਵਨ ਜੇ ਦੂਸਰੀ ਆ ਤਾਂ ਐਮ ਆਰ ਟੂ ਜੇ ਤੀਸਰੀ ਆ ਤਾਂ ਕੈਪੀਟਲ ਐਮ ਆਰ ਥ੍ਰੀ ਤੁਸੀਂ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਫੰਕਸ਼ਨ 'ਚੋਂ ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਰਹੇ ਜਦੋਂ ਮੈਕਸੀਮਮ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜੇ ਮਿਨੀਮਮ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਉੱਥੇ ਐਡ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਸਮ 'ਚ ਹੀ ਸਾਰਾ ਐਲਗੋਰਿਥਮ ਲਗਾ ਦਿਓ ਬਣਾ ਦਿਓ ਜੇ ਮੈਕਸੀਮਮ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਤਾਂ ਮਾਈਨਸ ਐਮ ਆਰ ਆਈ ਜੇ ਮਿਨੀਮਮ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਤਾਂ ਪਲੱਸ ਐਮ ਆਰ ਆਈ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਬਜੈਕਟ ਟੂ ਕੰਸਟ੍ਰੇਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਰ ਆਈ ਐਡ ਜਾਂ ਸਬਟਰੈਕਟ ਹੋਇਆ ਠੀਕ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਟੈਂਡਰਡ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਈਟ ਆਊਟ ਕਰ ਲਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਵੈਸੀ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਤੀ ਉਹੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮੈਕਸੀ ਮਿਨੀਮਮ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਵੇਲੇ ਆਪਾਂ ਐਡ ਕਰਾਂਗੇ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਮ ਆਰ ਵਨ ਐਮ ਆਰ ਟੂ ਵਗੈਰਾ ਵਗੈਰਾ ਜਿੰਨੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਹੈ ਅਤੇ ਮਿਨੀ ਮੈਕਸੀਮਮ ਦੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਵੇਲੇ ਸਬਟਰੈਕਟ ਕਰਾਂਗੇ ਇਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰ ਨਾਮ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਵੀ ਬ੍ਰੈਕਟ ਦੇ ਅੱਗੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲਬਾਤ ਬ੍ਰੈਕਟ ਦੇ ਅੱਗੇ ਵਾਲੀਆਂ ਲਈ ਐਪਲੀਕੇਬਲ ਆ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਬ੍ਰੈਕਟ 'ਚ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਆ ਉਹਦੇ ਰੂਲ ਬਦਲ ਕੇ ਉਹ ਬ੍ਰੈਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਲੀ ਗੱਲਬਾਤ ਬਣੀ ਜਾ ਰਹੀ ਮੈਕਸੀਮਮ ਵੇਲੇ ਸਬਟਰੈਕਟ ਕਰਨਾ ਮਿਨੀਮਮ ਵੇਲੇ ਐਡ ਕਰਨਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਟੇਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਟਰੀਜ਼ ਫਿਲ ਕਰ ਲੈਣੀਆਂ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਟੇਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਟਰੀਜ਼ ਫਿਲ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਆਰਟੀਫਿਸ਼ੀਅਲ ਵੇਰੀਏਬਲ ਆ ਆਰ ਇਹਦੀ ਵੀ ਕਾਲਮ ਬਣੂਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਫੰਕਸ਼ਨ 'ਚ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ ਇਹਦਾ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਠੀਕ ਹੈ ਐਮ ਸਮਥਿੰਗ ਕਦੇ ਮਾਈਨਸ ਐਮ ਹੋਊਗਾ ਇਹਦਾ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਕਦੇ ਪਲੱਸ ਦਾ ਐਮ ਹੋਊਗਾ ਇਹ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆ ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਵੀ ਇੱਕ ਕਾਲਮ ਬਣੂਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਦੇ ਨੀਚੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਹਦੀ ਕਾਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਮ ਪਿਆ ਹੋਊਗਾ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਐਮ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਜ਼ੀਰੋ ਬਣਾਉਣਾ ਆਰਟੀਫਿਸ਼ੀਅਲ ਵੇਰੀਏਬਲ ਆਰ ਰਿਮੂਵ ਹੋਏਗਾ ਸੂਟੇਬਲ ਓਪਰੇਸ਼ਨ ਲਗਾਉਣਾ ਆ ਆਰ ਦੇ ਨੀਚੇ ਬੇਸਿਕ ਵੇਰੀਏਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਐਮ ਆਉਂਦਾ ਆ ਉੱਥੇ ਜ਼ੀਰੋ ਬਣਾਉਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਓ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਫਿਲ ਕਰ ਲਈਏ ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਕਾਲਮ ਹੋਊਗੀ ਐਕਸ ਵਨ ਐਕਸ ਟੂ ਬੇਸਿਕ ਵੇਰੀਏਬਲ ਹੋ ਗਏ
एस वन एस टू एस थ्री तीन की हो गए नॉन बेसिक हो गए, उस बाद एक आर की कॉलम होगी, एम की कॉलम नहीं होनी बिकॉज एम इधर तो है ही, वो तो गल क्वेश्चन मैट्रिक्स के जिहड़ी भी चीज़ कोफिशेंट मैट्रिक्स के आ रही है वो कॉलम बनेगी, जो भी वेरीएबल पैरामीटर कोफिशेंट मैट्रिक्स के आ रहा वो कॉलम बनेगी। आर नूं आपां कहिंदे आ आर्टिफिशियल वेरीएबल, इसलिए इन आर्टिफिशियल वेरीएबल टेक्निक कहा जाता। लो जी उस तो बाद हम आपने जिम्मे पहला कहा एक्स वन एक्स टू लगा लिया, एस वन एस टू एस थ्री, इनू आर वन इतने लिख लो अगे पिछले लिख लो कोई इशू, वो सोल्यूशन की कॉलम है। टाइटल कॉलम की है उधर ऑब्जेक्टिव फंक्शन के क्लीयर करो, टाइटल कॉलम की है माइनस वन, सॉरी इतों देखा माइनस वन थ्री और माइनस एम, माइनस वन थ्री और माइनस एम, ए माइनस एम कि कॉलम जाएगा आर वन की, इतने ना एस वन ना एस टू ना एस थ्री है तो इनडायरैक्टली माइनस वन थ्री माइनस एम, तो यह मिनीम से कन्वर्ट कर लिया। ठीक है ऑबजैक्टिव फंक्शन मिनीम से कन्वर्ट करके अपना साइन चेंज कर लिया, अपने की सोचा माइनस वन थ्री और माइनस एम, पर साइन चेंज होकर मिनीम चाहिए कि बन जाएगा वन माइनस थ्री और एम ना, ए जीरो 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 ने इनिशियल सोल्यूशन भी जीरो है जी, कोफ इधर बेसिक वेरीएबल के लिखा जैड, इतने भी चेंजेस है बेसिक वेरीएबल की लिखा आप, वैसे तो एस वन एस टू एस थ्री होना चाहिए, इन चीज़ों हिंदी पंजाबी इंग्लिश उर्दू जिमें थोड़ा समझ लगता जाके प्योर अपनी मदर टंग के लिख लो, रिविजन वेले सारा चैप्टर 15 मिनट रिवाइज़ कर लेंगे। ठीक है पहला फर्क की है मैं दोबारा तो रिपीट कर लिया अपनी गल, सुन के दोबारा लिख लो, पहले नंबर से की फर्क आ ग्रेटर दैन इक्वल टू द इनइक्वैलिटी आती है तो बिगिन विद सम करना, जी ग्रेटर दैन इक्वल टू द इनइक्वैलिटी है उसके विच एस आई माइनस करना, दूजे नंबर पर जिहड़ी भी ग्रेटर दैन इक्वल टू द इनइक्वैलिटी है उसके विच माइनस एस आई करके ऐड करना एम कैपिटल एम, तीजी गल की चीज़ आ जिहड़ी भी ग्रेटर दैन इक्वल टू द इनइक्वैलिटी है जिन्नी भी इक्वेशन आ सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट आ, मान लो पहली आ तो ऑब्जेक्टिव फंक्शन च मैक्सीम वे माइनस एम आर वन करना, मिनीम वे प्लस एम आर वन करना, इस तरीके जो दूजी तीजी होंगी होगी तीन फर्क हो गए, चौथा फर्क की है ये एक आर आई की कॉलम बनेगी जिहड़ा भी आर्टिफिशियल वेरीएबल आ, पंजवा फर्क की है ये अदर पहला वाले सिंपलैक्स मैथड के आप बेसिक वेरीएबल के लिखते होंगे सलैक या सरप्लस वेरीएबल, सॉरी सलैक वेरीएबल ही लिखते, सरप्लस तो पहला कदे आए थे, सो एस वन एस टू एस थ्री, पंजवा डिफरेंस की है ये कि जिहड़ा भी तुहाडा सरप्लस वेरीएबल आ इत्थे सरप्लस वेरीएबल नहीं लिखना, इत्थे आर्टिफिशियल वेरीएबल लिखना जिहड़ा कि आह आर वन या आर टू है या आर थ्री है, पंज डिफरेंस ने पता लगे ये पंजों तुहानू आउंदे होने चाहिए ने, फिर तुहाडा टेबल सही बनेगा। नैक्सट अगे चलांगे छेवें नंबर पर, हुण आपां की कम करांगे सब तो पहला ध्यान नाल सुणो, सब तो पहला आर्टिफिशियल वेरीएबल आ जिहड़ा वो रिमूव होएगा सिस्टम चों। ठीक है जी उस तो भी पहला मतलब छेवें नंबर वाली गल है ये, सब तो पहला तो आपे नीचे एम की जगह पर जीरो बना, आर्टिफिशियल वेरीएबल के नीचे जिहड़ी कॉलम एक बार एम आता होगा, एक आर्टिफिशियल वेरीएबल के नीचे एक बार ही एम आऊगा क्योंकि एक आर्टिफिशियल वेरीएबल किसी एक इक्वेशन रीप्रजेंट करता, एक इक्वेशन के लिया गया, पहली इक्वेशन चा तार वन, जो दूजे चुंद तार टू हों, जो दो होंगे मान लो आर वन आर टू दो होंगे टू फेस मैथड आप जावे तो उत्थे उस सम के आर वन की कॉलम अलग होंगी आर टू की कॉलम अलग होंगी क्योंकि आर वन पहली रोज आर टू दूसरी सब्जेक्ट टू कंस्टेंट है, तो समझ लग रहा जागते हो फिर हाँ ना कह दो मैं पता लग जूगा, समझ लग रहा ना वो लड़की खासी चिंता प्रकट जी हो रही है, तो समझ लग रहा दिख रहा सुनाई दे रहा ओके। जे दो आर्टिफिशियल वेरीएबल होंगे मान लो आर वन आर थ्री होंगे तो आर वन पहली रोज होंगे आर थ्री दूजी रोज होंगे, आर वन की कॉलम अलग बनती आर थ्री की कॉलम अलग बनती, पहली रोज के एक बार एम माइनस एम आर वन या प्लस एम आर वन। ठीक है एम तो ये नीचे एक बार ही एम होगा, क्लीयर है ये नीचे एक बार ही यूनिटी होगा हमेशा, गेम खेडण तो पहला सारे रूल सीख लो एंड तक खड़े रहोगे, एक बार ही वन होगा एक बार ही एम होगा, उस वन जिथे भी वन है उसकी हेल्प लेके तुम इतने जीरो बनाओ सीजा सीजा ना थोड़ा इतने जीरो किस तरह बनेगा आ बस आ मैटर जो मैं देख के दू बैठी दू कोई चक्कर नहीं,
जल्दी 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 सिमरन सिमरन ना थोड़ा नाम तुम दस दो इतने शुरू क्यों बनेगा कल मैं कुछ पूछा जी ना है ना तुम दसिया से कुछ शिफ्ट करके किसी ने कहा किने कहा तनीशा ने कहा भूमिका ने कहा शिफ्ट करके थोड़ी शिफ्ट कितने अड़ी हुई है मैं तो दस दो शिफ्ट है कि शिफ्ट वाला रिप्लेस वाला तो मैं कोई ऑपरेशन नहीं दसिया एक बार भी शब्द नहीं यूज किया मैं इस लैक्चर दे विच किसे रो की रो बना गए बाकियों के ऐड सबट्रैक्ट करके ऑपरेशन लाव गल यही है हूँ जब मैं बार बार काफ़ी जोर दे के अंडरलाइन कर गया गलू भी एक बार ही बन होगा उस बन की तो हैल्प लेनी है इस रो की हैल्प लैके कि रो आ पहली रो आ दूजी रो आ तीजी रो आ चौथी रो आ सैकेंड रो में आप की रो मनते हुए इस एम नाल मल्टीप्लाई करके जो माइनस कर दें समझ लग रहा की ऑपरेशन लिखा इस रो में आप बोला की रो तो आर वन इक्वल्स टू आर वन माइनस एम टाइम्स आर टू दूजी रो है जी अपनी आर टू है वो की रो समझ लग रहा हाँ जी वो ऑपरेशन सारी रो तो लगे है भी गलत की गलत नहीं की लो जी हूँ इनू एम ना मल्टीप्लाई करके उपरों माइनस करा इतने आजगा वन माइनस एम इनू एम ना मल्टीप्लाई करके उपरों माइनस करा माइनस थ्री माइनस टू एम ओके उस तो बाद इनू एम ना मल्टीप्लाई करके उपरों माइनस करा माइनस एम जो माइनस करा तो प्लस एम बन गया इनू एम ना मल्टीप्लाई करके उपरों माइनस करा तो जीरो बनोगे बनोगे इनू जीरो बनाने लिए तो अपना ऑपरेशन लाया उस बाद इनू जीरो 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 इनू टू ना मल्टीप्लाई करके माइनस करा माइनस टू एम ठीक है गया माइनस टू बाकी कोशन की रो आ जी थोड़ी पाइवट रो उस तरीके रही है बाकी की कोशन मैट्रिक्स उस तरीके रही रही है टू बिगे मैथड चो हम आप वापस आ गए सिंपलैक्स मैथड वो तो बाद थोड़ा सारा काम आता तुम अपना कर सकते हो कोई इंट्रस्टड है मुड़ते आके करवा सकते हो यह बनाओ अपने आप में पढ़ के आओ भी मौका लगो तुम भी कदों कह सू भी आके मुड़ते करो मैं जावा आपस थोड़ी फाइट होगी ना तय नहीं जाना मैं इदा का कॉन्फिडेंस लैवल लै पढ़ के आ जाएगा डेली एक घंटा पढ़ के आ जाएगा जिड़ी चीज़ एक लैक्चर से क्लीयर होने वाली से मेरे तो तीन लैक्चर लवा दो लवाए कि नहीं लवाए पहले दिन सिंपलैक्स मैथड कराया कि उम तुम दूसरे दिन करवाया उम सॉल्व करवा के तीसरे दिन करवाया हले भी थोड़े जो कॉन्फिडेंस लैवल नहीं आ रहा तो इट मीनस थोड़े चीज़ पच नहीं रही अपने स्ट्रोंग करो मैडीटेशन करो मैडिसन लो ठीक है किसी थैरेपिस्ट को जाओ अपना डाइजेशन स्ट्रोंग करो जो खादा वो उम्मीद लंघा दो थोड़े पच लगे ठीक है इन स्ट्रोंग कर लो चीज़ इस तो बाद प्रॉब्लम कड़ी है भूमिका मैक्सीम की है या मिनीम की है लॉक कर दी है मैक्सीम की प्रॉब्लम तो सिंपलैक्स मैथड वे की क्या सब तो पहला कौन एंटर हों मनप्रीत मिनट और लड़की का की नाम अर्शदीप तुम दस दो अर्शदीप मैक्सीम वे कौन एंटर कि वेरिएबल एंटर करता उस नेगेटिव बैठो लो जी एक आएगा वन माइनस एम वन के कुछ माइनस किया कि माइनस किया मैं नहीं पता पॉजिटिव होगा क्या नैगेटिव होगा एम वर्ग मैं पता ही नहीं कि पता जीरो पॉइंट समथिंग हो जीरो पॉइंट समथिंग की पॉजिटिव आ जाए की पता एम की वैल्यू वन हो गए तो वन माइनस वन करके ये जीरो आ जाए की पता यह एम एक तो व्डा हो गया तो नैगेटिव आ जाए सो श्योर नहीं मैं ये एम पॉजिटिव आ कि नैगेटिव है ये बारे मैं श्योर नहीं है आ जीरो जीरो नहीं है आ तो डेफिनेटली पता पर एम होगा तो पॉजिटिव क्वेंटिटी जी जीरो जो पॉजिटिव क्वेंटिटी होगा एम नैगेटिव नहीं हो सकता हम इतने ना कम फसा लो भी आह नैगेटिव नैगेटिव जी पॉजिटिव होगा कि पता तीन तो व्डा आ जाए यह एम आ जोड़ा होगा पॉजिटिव ग्रेटर नहीं इक्वल जीरो हाँ जी इतने माइनस माइनस अपने आप ही नैगेटिव हो गए ये वो वीड्डी क्वेंटिटी बच जाएगी ये जे मान लो पॉजिटिव ही आता तो जीरो पॉइंट समथिंग होगा ये जीरो पॉइंट समथिंग नहीं हो सकता ये तो माइनस टू ना मल्टीप्लाई हो रहा कुछ चलो मान लो जीरो पॉइंट समथिंग या कुछ भी है पर माइनस तीन है जो तो ग्रेटर है सो ये एंटर होगा ये एंटर होने तो बाद फिर की करोगे की नाम है जी शहजाद की करा तो बाद कल क्लास लाई थी क्यों की कम सी हाँ जी शहर जाना थी कितों आने कुक तो शहर आके ही तो लेक्चर लगता
अटेंड कर लिया सीगा बाद लैक्चर सुनने से फिर दस तो बाद की करेंगे आप पता लगे कि एंटर करेगा कोफिशिएंट्स नाल डिवाइड करा कि हाँ बै शाबाश सोल्यूशन तो आप की देखा इतने इतने देखा मिनिमम ऑफ सोल्यूशन की है टू थ्री फोर कोफिशिएंट्स की है जो एंटर किया कोरस्पोंडिंग है जेडे टू वन जीरो कि लैफ्ट करा डिलीट कि करा इतफिनिटी वाला इतने इनफिनिटी रहने की इतने इन्ना चो कि मिनिमम 2/2 तो 3/1 मिनिमम 2/2 ओके 2/2 दैट मीन आ टू आप सिलेक्ट करा तो आ सराउंड कर ली अपने क्वांटिटी ये सामने वाला एग्जिट क्लीयर है भी इतने यूनिटी किमें बनूंगी टू माइनस करके टू सेट है कोई मेडिसिन तो नहीं चल रही हमेशा ही यूनिटी बनाने वेले जिहड़ी रो च जिहड़े एलीमेंट से तुम यूनिटी बनाना चाहते हो उस रो में उस एलीमेंट से डिवाइड करो आलवेज ठीक है यह जी चीज़ तो बहुत आसान होंगी जी आलवेज करनी हो जिते कोई डिसीजन लेना हो डबल माइंडड हो जाने भी की करिए की ना करिए जान बुझ के गलत पसंद चल जाए जी चीज़ आलवेज कहती उत्तर तक कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए लो जी हम सैकेंड रो में आप टू से डिवाइड करा नैक्सट की ऑपरेशन लवेंगे आर टू इक्वल्स टू आर टू ओवर टू नैक्सट स्टैप के इतने वन बन जाएगा तो इस वन की जगह पर की आ जाएगा 1/2 इस माइनस वन की जगह पर -1/2 आ जीरो आ जाएगा दिस थिंग मैं इतने लिख देना थोड़ा जहा मैं शॉर्टकट किया हुआ तो नैक्सट स्टैप की बन जाएगा भी इस वन की जगह पर आ जाएगा 1/2 यदि जगह पर की आ जाएगा वन इतने आ जाएगा -1/2 0 0 0 0 0 0 इतने की आ जाएगा वन मान लो कि मैं एक स्टैप अगे करता ठीक है घर जाके कर लोगे ना मैं तो नहीं काम कराऊंगे भी सर कल सॉल्व करके सेंड कर दो तुम ए नहीं होना चाहिए बस फिर तुम सॉल्व करके लेके आना ठीक है वो आप इतने डिस्प्ले कर देंगे ठीक है बाकियों को कहेंगे भी कोई मिस्टेक है जो कट क्रिटिसिजम है ना जोड़ा क्रिटिसिजम है बहुत जरूरी है जो लोग तुम सारे ही वधिया कही जान तुम कदे अपने आप को उपर नहीं लेके जाओगे सुधारोगे नहीं कोई थोड़ा क्रिटिसिजम कर रहा तो बहुत वधिया गल अपनी कमी पता लग रही है नैगेटिव हो के लड़न ना लग जा करो पॉजिटिव लो उस चीज़ में आप मैथ वाले वैसे नैगेटिव पॉजिटिव बहुत करते हैं पर उस चीज़ में पॉजिटिव लो भी मैंने यार मेरे को कमी पता लग रही है वो कोई मेरे बारे ऐ कह रहा भी कपड़े पाने की इनसेंस इन बोलने का नहीं पता ये बहुत उच्ची बोलता है र्यूड है ठीक है वो बहुत ही हौली बोलती है ठीक है वो आवाज़ नहीं निकलती मेरे तक नहीं पहुँचती कुछ हो रहा उस चीज़ में क्लीयर कर लो जिन्नी छेती हो सकता जब तो तुम परफेक्ट बन गए फिर बिल्कुल आनंद लाओगे किसी ने कुछ नहीं कहना जो मर्जी करो सब पास है कल जिदा सब तो वधिया होगा तुम आपस चैक कर लो लै हूँ तुम्हें होमवर्क देता पहले दो लैक्चर थोड़े फ्री ने तुम होमवर्क के करके लैके आओ वधिया वधिया रजिस्टर से जिदा सब तो तुम्हें वधिया लगे वो मैं दस दौ आप इतने डिस्प्ले करा दूजे को कहेंगे लगे देखो चैक करो कोई मिसटेक तो नहीं ये चीज़ परफेक्शन हासिल कर ठीक है सिलेबस वगैरह सब हो जाना कोई चिंता ना करो सब पूरा क्लीयर हो जाए ठीक है एक दिन के एक एक चैप्टर भी फिनिश कर दिया करा यह जे भी चैप्टर दोगे जो तुम मेरे लाइन पर आ गए ना तुम तो यह कहो सर बैठो असं अच्छे से करवा लो जी हम आप ऑपरेशन लावे ए रो पाइवट रो जी आ रो है ये की है की रो है इतने की रो कह दो या पाइवट रो कह दो नैक्सट की कम करना अपने ये तो बाद की कम करना इतने मैं बन बना लिया तो बाद की करना केड़ी रो दी हेल्प लगे की रो बैठो शाम तो पहली रो च कि पे इतने -3 -2 है यदा मतलब आर वन ये देखो हम कई बार ना सिंबल इतने इदा के आने लग जाते हैं मैं तो कहूँगा सिंबल जहा कम करो जिन्ना कोफिशिएंट है मल्टीप्लाई कर दो ठीक है इतने ऐड करा कि सबट्रैक्ट करा ऐड करा इतने तो इतने की कम करा ऐड करा कि मल्टीप्लाई करके 3+2 आर 2 ठीक है जो ये 3 ऐड कर देंगे अभी कैंसल हो जो प्लस का 2 ऐड कर देंगे अभी कैंसल हो जिहड़े सिंबल इतने पे ने उन्होंने उलट कर दो हमेशा प्लस वाले सिंबल वरतो बस जे मान लो इतने होंगे -3+2 मैं तो भी ऑपरेशन प्लस वाले लाँगा फिर मैं इतने की लिखता
थ्री क्योंकि उत्थे माइनस थ्री है इतने थ्री जो प्लस टू होना तो इतने माइनस टू है मन तो वार सारा कुछ क्लीयर कर दो बार बार मेहनत ना उस तरीके अपने को रो के जीरो ऑलरेडी बन पाया तो आर थ्री माइनस आर टू कुछ मल्टीप्लाई करने नहीं वन बन गया जो इतने जीरो ही है बस लगा दो ऑपरेशन सारी रो से ही ऑपरेशन लगा दो ठीक है तो नैक्सट आ टेबल बन जाएगा या करवाव मैं चलो पहली रो समझा दूँ जो तो इन मल्टीप्लाई करा आप वन बाय टू कि मान लो उसे पहली रो च कि पाया वन माइनस एम इन कि मल्टीप्लाई करना थ्री प्लस टू एम सामने कौन पाया वन बाय टू तो यह क्या जाएगा वन माइनस एम प्लस थ्री बाय टू प्लस एम एम ना कैंसल हो गया टू प्लस थ्री बाय टू कि आ गया फाइव बाय टू फाइव बाय टू मैं ऑपरेशन भी लिखता भी की लिखा हुआ कि मैं आया था कि मैं दोबारा तो जो मैं चाहे दस साल बाद पढ़ा आ तो मैं ग्यारह साल बाद पढ़ रहा ये चीज़ ठीक है भी मैं समझ लग जाए कोई चीज़ किसी भी टाइम मैं पिछले भी हेल्प की लड़ ना पवे कुछ कन्फ्यूजन ना हो उस तो बाद इतने जीरो बनाई थी अपने इन तो चैक करने की लड़ नहीं लो जी आ चैक कर लें सामने एंट्री कि पी आ एम ये ऐड करना थ्री प्लस टू एम से मल्टीप्लाई करके ये माइनस वन बाय टू देगा एम माइनस का थ्री बाय टू दिस दिस कैंसल प्लस का सॉरी माइनस का एम प्लस माइनस कैंसल माइनस दे थ्री बाय टू क्लीयर है भी फिर हम तक कह दो कि कल रिमेन टाइम वेस्ट कर रहे हो सू आज अभी कर लाँगे अगर इस मान लो अपना नैक्सट टेबल पर पहुँच गए इतने ओरिजिनल वाला टेबल वन नहीं है ओरिजिनल वाला जस्ट टेबुलेटड वैल्यूज ने जड़िया टेबल्स वैल्यू दर्शाई जाए ने उन्होंने आप टेबुलेटड वैल्यूज कह दें ठीक है जोड़ा उस तो बाद आप जो सॉल्व कर चीज़ की अगर चल के लोड़ मैं तो लगता है चाहे ये टेबल वन है जो नैक्सट बने ये टेबल टू है हूँ आप टेबल टू पर पहुँच गए क्योंकि दो ऑपरेशन आ चुके दो बार काम कर चुके तो टेबल टू पर आ गए हूँ टेबल टू के मोस्ट नैगेटिव एंट्री कि बड़े ये ऐड होएगी सोल्यूशन की एंट्रीज ने वन टू फोर तो मिनीम देखा वन बाय समथिंग टू बाय समथिंग फोर बाय समथिंग इन कोरसपोंडिंग ऑप्शन कहे ने वन बाय टू वन बाय टू वन बाय टू वन बाय टू जीरो आता डिलीट ही हो गया आ कि आज सॉल्व हो गया टू ये कि आजगा फोर तो कि मिनीम आया टू हाँ बड़ा वन ओवर वन बाय टू सब वन बाय टू आप सराउंड करा ये सराउंड करके ये सामने वाला वेरीएबल एग्जिट होएगा एक्सिट होने तो बाद एक्स वन एक्स टू एस वन की कॉलम सी आर वन की कॉलम सी एस टू एस थ्री की कॉलम कोई इशू नहीं जरूरी नहीं है मन च ना बिठा लो कि बेसिक वेरीएबल ही ऐड होगा नॉन बेसिक ही एग्जिट होगा आंसर च हमेशा इतने नॉन बेसिक बचने यह जी कोई समस्या कोई गलत धारणा ना एक्सैप्ट कर नॉन बेसिक भी एंटर हो सकता नॉन बेसिक भी आंसर के रह सकता पर अपन लौट नहीं ठीक है चलो जी ये एंटर करके एग्जिट करके इतने वन बन गया उस तो बाद वन के उपर नीचे जीरो बना लिया नैक्सट टेबल थ्री पर पहुँच गए इस कोई भी मोस्ट नैगेटिव नहीं है तो सम करा स्टॉप इतों ही आप आंसर पता कर लेंगे हूँ आंसर की है सोल्यूशन की आ रहा है नाइन कितों पता लग गया एक तो एक्स टू की वैल्यू आ रही है थ्री सिर्फ एक्स टू की वैल्यू आ रही है थ्री ये एक्स वन नहीं है एक्स वन की है जीरो ओरिजिनल ऑब्जेक्टिव फंक्शन एक्स टू की वैल्यू थ्री पुट कर दो ओरिजिनल ऑब्जेक्टिव फंक्शन थ्री थ्री नाइन बस यही सोल्यूशन बिग एम मैथड ने तो एम नू रिमूव करके एम नू रिमूव करने बाद सिंपलैक्स मैथड जा गए उस फिर आप करना कल आप करा जी अगर टू फेस मैथड ये दो घटो घट जिम्मे टू फेस मैथड आ गया दो हो गए आर वन आर टू हो सकता आर वन आर थ्री हो सकता कल देखेंगे जी ठीक है चलो